तो हेलो दोस्तों, मैं हूं सुनील और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल से ऑटो सर्विस। तो आज मेरे पास में एक पैशन प्रो बाइक आई है, 16-17 मॉडल है। इस बाइक का इग्निशन चाबी गुम हो गया है और इसका ये टैंक लॉक भी नहीं खुल रहा है। तो इसका लॉक किट चेंज करोगे। इसके अंदर 3 लॉक और है, एक जो मेन लॉक है टैंक के लॉक है और दूसरा है सीट का। तो इसको कैसे चेंज करें, कैसे सीट खोलें, कैसे टंकी लॉक ऑन करें। इसका अभी क्या है, स्विच ऑन है। मीटर तो इसका पूरा ख़राब है, स्विच ऑन है, इंडिकेटर वर्क कर रहा है। अभी इसको इसके अंदर पेट्रोल पे डलवाना है, इसलिए चाबी गुम हो गया है। तो इसको कैसे चेंज करें के मैं आपको वीडियो पूरा देखना। वीडियो अच्छा लगे लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर दे ऐसे ही नए वीडियो देखने के लिए। मैंने लिया हीरो का न्यू जेन्यून पार्ट्स लॉक किट की 870 रुपये, पैशन प्रो न्यू मॉडल। इसके अंदर 2 हीरो की जेन्यून चाबी आती हैं, एक मैन लॉक है। सीट का लॉक है, हीरो की बेंची दी हुई इसके ऊपर, जो कि टैंक लॉक। इसको मैं सभी को फिटिंग करके दिखाता हूँ आपको, वीडियो अंत तक देखे। इस इग्निशन लॉक को चेंज करने के लिए इसके ऊपर 2 8 नंबर के नट दिए हुए हैं। इसको खोल दो। इस खोलने के बाद में ये पूरा मीटर ऊपर आ जाएगा, पूरा वाइजर। तो इसको मैं खोल रहा हूँ। ये वाइजर पूरा अलग हो गया। अब इस लॉक को खोलने के लिए इसके नीचे 2 6 नंबर एलएंगी के नट दिए हुए हैं, 6 नंबर के। इससे खोलेंगे तो इसका एक नट तो उस साइड का तो है ही नहीं, पहले से ही खुला हुआ है। एक नट खोलना है। तो इसका मैंने वाइजर ही खोल दिया क्योंकि इसका आई बीम का बल्ब फ्यूज था, ये भी साथ में चेंज हो जाए। और इसका ये लॉक का सॉकेट है, ये आसानी से निकल जाए। तो लॉक मैंने निकाल दिया। अब इस लॉक को फिटिंग करने के लिए यहाँ पे अटैच कर दे। पहले इसका नट लगा के टाइट कर दूं, फिर वायरिंग फिटिंग करेंगे। एक नई नट नहीं था तो मैंने ये नया डाल दूँ। तो लॉक मैंने फुल टाइट कर दिया। अब इसका वायरिंग वाला सॉकेट है, इसको नीचे से निकाल देता हूँ।
ये फिटिंग कर दिया है। अब इसके स्प्रिंग लॉक भी हो रहा है एकदम अच्छी तरह से। स्प्रिंग लॉक करने के लिए चाबी को प्रेस करके थोड़ा बहुत घुमाना बस। अब इसका टैंक लॉक चेंज करते हैं। इसको खोलना बहुत थोड़ा मुश्किल है क्योंकि इसके अंदर दूसरा चाबी लग नहीं रहा है। मेरे पास में एक HF Deluxe का चाबी है, तो इसको मैं ट्राई करता हूँ खोलने के लिए। इस चाबी को लगा के ऐसे प्रेस करना, एक पूरा दबा देना, फिर क्या करना, ऐसे ऐसे हिलाना। ये चाबी काम नहीं कर रहा है, दूसरा चाबी चेंज करता हूँ। तो इसके वो HF का चाबी लगा नहीं, तो इसका मैं जो इस लॉक के साथ आया यही चाबी यूज़ कर रहा हूँ। इससे खुल गया। इसको कर देते हैं साइड में। इसको कर देते हैं। अब इसका चाबी कैसे निकाला, इसको प्रेस करना। फिर एक नट को तो मैंने इससे थोड़ी चीनी और हथौड़ा की मदद से खोल दिया है, और इसको खोलने के बाद दूसरा ही खुल जाएगा। इस एक नट को लूज होने के बाद में ये भी खुल जाता है, क्योंकि ये भी लूज हो जाता है। ये भी खुल गया है। अब इसको खींचेंगे नीचे तो हमारा सीट ओपन हो जाएगा। तो ये सीट खुल गया है। अब इसका हमारा टेल पैनल पूरा खोलना पड़ेगा। टेल पैनल खोलने के एक साइड पैनल का स्क्रू है, एक इसके नीचे स्क्रू आता है ये वाला, और दूसरा 2 4 या 12 नंबर के और 2 10 नंबर के एक होगा। एक इस साइड में एक स्क्रू आता है नीचे ये वाला, और एक साइड पैनल का। इसको खोलने के बाद टेल पैनल इसके नीचे 2 10 नंबर के नट है, ये खोले। इसके नीचे एक पट्टी लगी हुई, इसके ऊपर ये 10 नंबर का एक नट।
ये टाइट हो गया। अब इसको कर देते फिटिंग। एकदम अच्छी तरह से यूज़ करा है। मैं सीट को फिटिंग करके दिखा देता हूँ आपको। ये देखो सीट एकदम अच्छी तरह से फिटिंग हो गया है। अभी को फोटो